तो दोस्तों मैं हूं संदीप अग्रवाल बाबा कम्युनिकेशन से। हम डील करते हैं पैकेजेस में, और पैकेजेस में या फ्लैट वगैरह में आपने कोई नया लिया है या कहीं आपने शिफ्ट होने जा रहे हैं या घर में कोई कहीं आपने किसी को गिफ्ट देना है तो आपको मिल जाता है 51,000 रुपये में घर का व शादी का सारा सामान, जिसके अंदर ढेर सारे आइटम आपको दिखाई दे रहे होंगे, जिसके अंदर फ्रिज, LED टीवी, कूलर, डबल बेड, अलमारी, सोफ़ा और ढेर सारा सामान आपको मिल जाता है। तो आपको इसकी रिक्वायरमेंट है और आपको ज़रूरत है तो आप इस सामान को अपने घर लेके जा सकते हैं। तो दोस्तों टोटल आइटम आपको यहाँ पे 21 आइटम 51,000 रुपये में हमारे पास में मिल जाता है। अगर आपको इसकी नीड है, आपको ज़रूरत है तो आप यहाँ से लेके जा सकते हैं। धन्यवाद।